Hello everyone, and a very warm welcome to all our profiteers. I hope you all are waiting for the pandemic to get over and coming out of your shell and looking at the new year with enthusiasm. So I think all of us are pretty much in the same boat. We are just waiting to park our money in the right areas. Now today, the topic of the day, or rather the focus stock of the day, which you could call it a contra bet, you could call it a different bet, a different pick, but the logic is L&T Finance Holdings good enough to invest or take a position at these levels? Well, in our on our group and on our WhatsApp channel, you'll find the description or the invite of our WhatsApp group is there in the description of the video. On our WhatsApp group, The Profit Curve, which all of us get together and discuss about projections and stocks and mutual funds and all of that. Usme around July pe jab ye 59-60 pe chal raha tha, we had given a clear buy call from that on, and we had mentioned a target of 93 approximately. The first target, the first resistance was 78, and once it breaks that resistance convincingly, because this stock broke its 200 dema at 67 rupees and uske baad ye constantly 83-84 tak upar aaya hai. Currently trading at 93-94 approximately, and so our target on this stock for a positional trader was fulfilled. But the question going forward is, do you think L&T Finance, I would not say could be the next Bajaj Finance. Well, if that happens, that will be a great answer to give. So we should not compare this company with Bajaj Finance simply because Bajaj Finance is a big market share. मैक्सिमम मार्केट शेयर उनके पास है NBFC स्पेस में. लेकिन एज अ कॉन्ट्रा बेट, द रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अकॉर्डिंग टू अस वर्क्स परफेक्टली बेटर इन दिस काइंड ऑफ कंपनी. आई मीन टुडे इवन इफ यू बाय 200 और 300 शेयर्स ऑफ दिस कंपनी एट दिस प्राइस, यू आर रिस्किंग अराउंड 20-25,000 रुपीज. बट योर रिवॉर्ड इफ दिस कंपनी वर्क्स इन फ्यूचर, बिकॉज द होल NBFC स्पेस इज looking at giving a significant up move in future. So if it works for you, the reward can be in favor. The fund house, or rather the house L&T, is quite stable. Biggest names in India mein unka naam aata hai, but this is L&T Finance Holdings, a company within the group. So let's understand what are the things that we need to consider for this company. ROE and ROCE are slightly low. As you know, our cutoff for ROE, ROCE is normally 15%. So, filhal ye company us trajectory mein hai jahan se ye grow kar sakti hai. It can grow, it can evolve from this trajectory. We don't know, only time will tell. But management commentary kafi strong hai. They are also looking to raise a rights issue somewhere in January. A 3000 crore rights issue is on the cards. Face value is 10 rupees. Stock PE, or price to earning ratio, is very mouth-watering. It's 13.5, the lowest running PE in the market. And sabse interesting baat agar aap dekhen, market share mein kafi niche hai company obviously, but Bajaj Finance ka market cap dekhiye, baat karte karte 3 lakh crore ke upar chala gaya. So that's huge. L&T Finance is not exactly small. It is still 18,000 crore market cap. But compared to Bajaj Finance, देखिए ये कम से कम 15-16 times BAF is 15-16 times bigger than this company, because they have rock solid customer base है, data analytics है, market share है. So that's a separate case altogether. Bajaj Finserv and Bajaj Finance is a totally separate case. लेकिन अगर इस तरह के आप कंपनी में अभी एक position बनाते हैं, so are we doing the right thing? What are the things in favor? Let us have a look. ROCE ke hisab se not far behind Bajaj Finance. ROE agar aap iska dekhe last 10 years ka, return on equity for last 10 years is decent. It's not very bad. It's 13%, which is okay. Our criteria at the profit curve has been 15%. Last 5 years ka stock price CAGR thoda slow hai because it has fallen apparently. After the NBFC crisis of ILNFS came up, बहुत सारे अच्छे NBFCs भी January 2018 के बाद पिट गए थे, and no wonder L&T Finance also got a stumble, it stumbled along.
कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखिए मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है. ये नंबर जो है दिस इज़ व्हाट ड्राइव्स मी ऑलवेज टू दिस कंपनी. यू नो 10 इयर्स का जो है 21% CAGR इन प्रॉफिट, दैट इज एक्सेलेंट. आई मीन फॉर एनी टाइम ऑफ द डे इफ़ यू सी दीज टू, कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ एंड कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ, अगर आप देखें ये दोनों, तो ये दोनों का जो फिगर है 26% फॉर सेल्स ग्रोथ इन 10 इयर्स इज अमेजिंग. आई मीन दैट इज़ प्रिटी इम्प्रेसिव. बट कहते हैं ना द डेविल इज़ ऑलवेज इन द डिटेल, तो अगर आप डिटेल में जाके देखें अभी तक के इनके, एक तरह से अगर आप सिर्फ नेट प्रॉफिट भी देख लें, लेट अस हैव अ लुक वेरी क्विकली. सो या हैव अ लुक एट द एनुअल नेट प्रॉफिट. अगर आप देखते हैं मार्च 2020 तक, यू कैन सी देर इज़ अ स्टेडी राइज, एंड समवेयर इन मार्च 2019 इट हैड रीच्ड अ पीक ऑफ 2226. देन समवेयर मार्च 2020 ऑब्वियसली उनके प्रॉफिट्स काफ़ी हिट हुए हैं, एंड सो फार जिस तरह वो चल रहे हैं टाइम टू मार्केट ऑलमोस्ट लास्ट ईयर के नेट प्रॉफिट लेवल्स तक वो पहुँच रही है कंपनी. सो आई थिंक दिस इज़ एन एक्सेलेंट टाइम. हमको लगता है कि दिस इज़ अ टाइम वेयर इस काइंड ऑफ कंपनी में पोजिशन बनाना वुड नॉट बी अ बैड आइडिया, बिकॉज आपका जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो कम्प्लीटली ऐसी कंपनीज के फेवर में है. आई मीन वेयर वुड यू गेट 300 शेयर्स ऑफ दिस काइंड ऑफ कंपनी फॉर 22,000 रुपीज़ या 27,000 रुपीज़, वट एवर आपका उतना. और देर इज़ नो नीड टू गेट इन, you know, there's no need to make a lump sum position. You can always do a constant SIP at this price. तो आप हर महीने 10-10 शेयर भी जोड़ें तो आपके assets बन सकते हैं. मीडियन सेल्स ग्रोथ देखिए pros and cons में. cons is only the interest coverage ratio, ज़्यादा इनके कुछ downside भी कम है. और last 6 महीने में ऑफकोर्स द मार्केट euphoria इतना strong है कि ये stock भी काफ़ी ऊपर आ गया. अगर आप देखें 58 से लेके ऑल द वे ऑलमोस्ट इन डबलिंग टेरिटरी आ गया है. बुक वैल्यू इज़ अगेन इंटरेस्टिंग. इसका जो प्राइस टू बुक रेशियो है बड़ा इंटरेस्टिंग है. ऑलमोस्ट बुक वैल्यू जब इसने क्रॉस किया 75 का बुक वैल्यू है, सो इट्स ट्रेडिंग एट अराउंड 1.3 और 1.25 का प्राइस टू बुक रेशियो, विच इज़ एक्सेलेंट. सो यहाँ तक के क्राइटेरिया में तो हमें ठीक लग रहा है. लेट अस हैव अ लुक एट सम अदर टेक्निकल एस्पेक्ट्स. सबसे पहले इसका ना फाइनेंशियल समरी में इसका एनुअल ग्रोथ देखिए. ये फिगर देखिए जो हम हमेशा दिखाते हैं. नाउ दिस इज़ अगेन इंटरेस्टिंग फॉर दिस कंपनी. 2017, 2018, 2019, 1920, तीन साल में अगर आप देखें कंसिस्टेंट रेवेन्यू ग्रोथ है और कंसिस्टेंट नेट इनकम भी ग्रो हुआ है. ओनली थिंग विद द नेट इनकम इज़ as you can see March 31, 2019 में 22,000 करोड़ का इनका जो इनकम है versus 17,000 करोड़. सो लास्ट ईयर में थोड़ा ड्रॉप हुआ है, अदरवाइज इट्स अ स्टेडी ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ दिस एट दिस लेवल. नेट प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा कम लगता है एट 9.76. इट लुक्स दैट दे हैव ट्राइड टू यू नो रिड्यूस सम बर्डन ऑन देयर बैलेंस शीट. तो नेट प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा कम है. इट वुड हैव बीन बेटर अगर थोड़ा ज़्यादा होता, बट व्हाट इज़ देयर यू कांट डू मच अबाउट इट. दीज आर द नंबर्स एंड नंबर्स एज यू नो नेवर लाई. वेरी क्विकली लेट्स हैव अ लुक यू नो व्हाट डू द टेक्निकल पैरामीटर्स टेल अस. सो इफ आई गो एंड लुक एट मूविंग एवरेजेस ऑन अ मंथली बेसिस इट गिव्स मी अ बाय कॉल. ओवरऑल सेंटिमेंट के हिसाब से इट्स गिविंग नॉट अ स्ट्रॉन्ग बाय बट अ बाय कॉल. But if you look at the RSI level, the RSI is 49 and it's neutral. So ye sell nahi hai. It's definitely not a sell or an overbought territory. Stock consistently upar ja raha hai, dekhiye, aur RSI abhi bhi 49 pe hai. So this could be a sign where we can track the RSI and we can understand what's going on exactly. RSI negative convergence, negative divergence deta hai ya positive convergence deta hai. उस पे ट्रैक रख सकते हैं. एंड नाउ फाइनली द पिवट पॉइंट्स. पिवट पॉइंट्स में अगर आप देखें मोस्ट इम्पॉर्टेंट एज आई सेड रेजिस्टेंस इसका अभी देखिए तो 88 का पहला रेजिस्टेंस तो इसने क्रॉस कर लिया है 94.59. दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस विच करंटली टुडे वी आर ऑन 16th ऑफ डिसम्बर 2020.
करंटली द स्टॉक इज ट्राइंग टू क्रॉस दिस रेजिस्टेंस. अगर ये रेजिस्टेंस क्रॉस हो जाता है सक्सेसफुली फॉर 3 ट्रेडिंग डेज, देन यू कैन एक्सपेक्ट मिनिमम 103 तक का आपको एक मिलेगा, मूवमेंट मिलेगा, विच विल बी गुड फॉर द स्टॉक. एंड ऑन द डाउन साइड इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 70 के ऊपर, 70.44 पे अगर ये आता है, लेट्स से इफ देयर इज अ करेक्शन इन द निफ्टी, वी वुड रेकमेंड दैट दिस इज समथिंग कि अगर आप स्मॉल टिकट साइज है, कंपनी एकदम छोटी नहीं है, इट्स स्टिल गॉट 18,000 करोड़ का मार्केट कैप, इट्स अवेलेबल एट अ फेयरली डिसेंट वैल्यूएशन, इसके वैल्यूएशन काफ़ी अच्छे और माउथ वाटरिंग लग रहे हैं. एंड इवन इफ इट डज नॉट बिकम अ बजाज फाइनेंस इन फ्यूचर, इवन इफ इट बिकम्स हाफ ऑफ इट, मैं तो ये कह रहा हूँ भूल जाइए कि ये बजाज फाइनेंस बनता है, इट्स नॉट फेयर कंपेरिजन, लेट अस कंपेयर एप्पल्स टू एप्पल्स वी ऑलवेज से. लेकिन चलिए मान लीजिए अगले 10 साल में इफ L&T फाइनेंस इवन बिकम्स हाफ ऑफ बजाज फिनसर्व या बजाज फाइनेंस के लेवल्स, स्टिल यू आर गेटिंग एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, राइट. उसके बावजूद भी आप कम से कम अगर मैं इसकी हाफ प्राइस भी पकड़ूँ तो 2500 रुपये पर शेयर तक का टारगेट आप देख सकते हैं अगले काफ़ी सालों में, एटलीस्ट इन द नेक्स्ट डेकेड. दीज आर कंपनीज लेडीज एंड जेंटलमैन विच वी हैव टू कैच वेरी यंग, मतलब इनको कॉन्ट्रा कॉल लेके थोड़ा जल्दी जो पकड़ लेते हैं एंड दे स्टार्ट बिल्डिंग अ पोजिशन, दे इवेंचुअली बिकम मल्टी बैगर्स. एंड बिकॉज इट्स फ्रॉम अ स्टेबल फंड हाउस और अदर अ स्टेबल कॉर्पोरेट हाउस, L&T ये काफ़ी स्टेबल कॉर्पोरेट हाउस है. आप जानते हो इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर में, डिफेंस प्रोजेक्ट्स में, बड़े बड़े इंडियन प्रोजेक्ट्स में एक ही नाम दिखता है आपको, एयरपोर्ट रीवैम्प में भी एक ही नाम दिखता है, L&T, एवरी वे यू गो इट्स L&T. सो पेडिग्री बहुत स्ट्रांग है, द स्टॉक हैज़ अ वेरी स्ट्रांग पेडिग्री एंड दैट्स वाई वी फील इट्स इंटरेस्टिंग टू यू नो मेक अ पोजिशन और इवन लुक फॉर न्यूज़ इन दिस स्टॉक. स्लोली स्लोली बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी रख के इसमें पोजिशन बनाई जा सकती है. सो या एज यू कैन सी इफ यू सी द न्यूज़ दे वर सपोज टू रेज 3000 करोड़ वाया राइट्स इशू एंड इनकी मैनेजमेंट कॉमेंट्री मैं पढ़ रहा था इनके एनुअल रिपोर्ट में, मैनेजमेंट कॉमेंट्री बहुत स्ट्रांग है. द करंट मैनेजमेंट इज़ वेरी क्लियर दैट दे वॉन्ट टू मेक दिस कंपनी द नेक्स्ट बिग NBFC. सो ऑब्वियसली दे आर ऑन द सेम पाथ एट वन टाइम जो 10 साल पहले बजाज फाइनेंस जिस पाथ पे था, 2009-10 के आसपास जो पाथ पे था, उसी पाथ पे आई थिंक ये कंपनी चल रही है और चल सकती है. बट दिस इज़ नॉट लाइक द टारगेट आई मेंशन, इट्स नॉट अ 1 year, 2 year, 3 year, दिस इज़ अ वेरी लॉन्ग टर्म काइंड ऑफ अ बेट. हो सकता है 15 साल अगर आप इसको होल्ड करें तो आपको ये बहुत देखे जा सकती है कंपनी. Thank you for being a part of this video, as always being a great audience, and do check this stock and do tell us in the comment section aapko kaisa laga ye stock ka overview, and we will as always revert to your comments as soon as we can. Thank you so much and remember, Merry Christmas to all of you and keep profiting.